फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फाइनली आज का हमारी वही वाला दिन आ गया है, वही वाला टॉपिक आ गया है जिसका आप सभी को, मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा इंतज़ार था। वो ये कि आज हम अपने माशाल्लाह से इस टफ़ के ब्यूटीफुल और पावरफुल प्लांट को टेस्ट करने वाले हैं, मिनी प्लांट को। इसका एक सबसे बड़ा आपको मैं फ़ायदा पिछली वीडियो में बताना भूल गया था, लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ कि इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि ये आपके सिंगल फेस पे चल देता है, सिंगल फेस पे चल देता है। बाकी जो आपने प्लांट देखे होंगे ना, वो कभी भी आपके सिंगल फेस पे नहीं चलेगा। आपका जो MCB होगी घर की, यानी कि MCB से मुराद के जो ब्रेकर होगा, वो 100% 90% चांस है कि वो ट्रिप होगा। मैं सही बात बता रहा हूँ, 90% चांस है वो ट्रिप होगा। तो फिलहाल मैं आपको आज टेस्ट करके दिखाता हूँ, सही है। तो इसको आपने सेट कर लेना है। अगर आप सादी वेल्डिंग कर रहे हैं ना, जैसे कि 14 गेज की आप चादर है, मैं इसके ऊपर टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। ये 14 गेज की चादर है, तो ये एंगल बना हुआ है। तो अगर आप इसके ऊपर कर रहे हैं तो आप इसके ऊपर 120 से 150 तक रखें, इससे ज़्यादा नहीं आपने रखना, नहीं तो फिर काम ख़राब हो जाएगा। तो फिलहाल मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ वेल्डिंग इससे कैसी होती है, क्योंकि मैं तो खुद तो टेस्ट कर लिए थे। मैं आपको बताया था ना कि सबसे पहले मैं खुद देखता तो फिर उसके बाद मैं अपने यूज़र्स को गाइड करता था कि ये चीज़ आया कि ख़राब है, लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, नुकसानदेह है, सस्ती है, पायदार है, क्या साहब। ये 7500 का प्लांट है, सही है, माशाल्लाह से काफ़ी पावरफुल है। मुझे काफ़ी अच्छा लगे। तो हम बिस्मिल्लाह करके इसको टेस्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं इसका पावर का बटन ऑन करता हूँ। इसकी सप्लाई आ गई है, सही है, ओके हो गया। मैं आपको अब टेस्ट करके दिखाता हूँ। इस टाइम मैं आपको, जैसे कि आपको पता है कि मैं 140 इसको रखा हुआ तकरीबन। तो देखते हैं आप किस तरीके से माशाल्लाह से पिघला रहा है, क्या आप देखते हैं। आप ये माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त की क्वालिटी है, प्लाज्मा इसका बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसको पिघला रहा है अपना, ये आप देखते हैं। आपको फाइनली बिस्मिल्लाह करके टेस्ट करके दिखाता हूँ, सही है, इसलिए ये ऐसे है, अब देखते हैं। आपने वेल्डिंग जब भी करनी है ना, आपने टांके को ऐसे पकड़ के ऐसे लाना है, यानी कि आपने ऐसे वेल्डिंग को लाना है, ऐसे करके, ऐसे सीधी लाइन आपने वेल्डिंग की लानी है हमेशा। तो फिलहाल इसको हम पहले लगा लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। सही है, आपने इसको अच्छी तरीके से लगा लेना है। उसके बाद आपने इसको तोड़ के देखना है कि आया कि हमारा ये सही से लगा है कि नहीं। अब हम इसको तोड़ के देखते हैं। आपने ज़्यादा वेल्डिंग नहीं करनी होती। ज़्यादा वेल्डिंग से क्या होता है कि आपका कार्बन उसके ऊपर जाने देता है, जिसकी वजह से आपको पता नहीं चल पाता कि हमारी वेल्डिंग अच्छी है कि हमारा टांका मजबूत लगा है। जब आप टांके की क्वालिटी देख सकते हैं, सही है, कितना माशाल्लाह से मजबूत टांका लगा है। लेकिन इसको आप और मजबूत करने के लिए भी इसके ऊपर मज़ीद वेल्डिंग कर सकते हैं, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो उसके बाद हम थोड़ी और वेल्डिंग करते हैं ताकि टांका मज़ीद मजबूत हो। मैं वैसे ही आपको सिर्फ टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। ये आपने देखना है, ये लाजमी लोहा ऐसे का निकलना चाहिए, ऐसे की ये लाजमी फील आनी चाहिए। ऐसे का अगर है ना तो फिर काम आपका ख़राब है, फिर नहीं, इसका मतलब आपका टांका बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ये आपने इसको मार के देखना होता है, यानी कि थोड़ा मार लो या जो मर्ज़ी मार लो, कुछ वजनी चीज़ आपने इसके ऊपर मार के कार्बन को उड़ाना है, फिर उसके ऊपर टांका लगाना है। अगर आप काले के ऊपर ही टांका लगाई जाओगे तो फिर काम ख़राब है, सही है। तो फिलहाल मैं आपको अब दोबारा दिखाता हूँ। आपने हमेशा ऐसे करके रखना है इसको, सही है, आपको बता दिए। ऐसे करके आपने ऐसे करके टांके लगाने हैं, सही है। सारे फॉर्मूले सेम हैं। कभी भी आपने जल्दबाजी नहीं करनी। जल्दबाजी का काम तो वैसे ही शैतान का होता है, तो फिर काम ख़राब होता है, सही है। तो इसलिए अच्छी बात यह है कि आप आराम से काम करें और अपने टांके को मजबूत से मजबूत बनाने की कोशिश करें। थोड़ा टाइम दें इसको, ये ठंडा होगा, उसके बाद ही हम काम कर सकते हैं। जब आप टांके को ऐसे पकड़ के यहाँ से पकड़ के यहाँ पे लाते हैं ना, ऐसे से करते हैं, ऐसे यानी कि आपने टांके को ऐसे करना होता है, ऐसे करते हैं ना, ऐसे। तो आपका टांका एक तो मजबूत लगता है, उसकी पकड़ जो होती है बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती है, मजबूत हो जाती है, जिसके से टांका दोबारा टूटने का जो होता है वो कम चांस होता है कि टांका टूटे। टांका अदरवाइज तो टूटता ही नहीं है अगर आप ये फॉर्मूले को इस्तेमाल करते हैं। अगर आप ऐसे करोगे, बिल्कुल जो अनारी बंदे होते हैं, ज़्यादातर मैं लोगों को देखा हुआ है, वो ऐसे बस ऐसे सीधी वेल्डिंग कर देते हैं, ऐसे करके
ऐसे करके सीधी वेल्डिंग। आपने ऐसे नहीं करना, आपने ऐसे करना है, ऐसे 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 ऐसे। इससे मजबूत लोहा वेल्ड होता है। तो आप ये आप देख सकते हैं ये लोहा निकला है, तो इसका मतलब वेल्डिंग A1 हुई है। A1 मजबूत वेल्डिंग है, सही है। इस टाइम लोहा गर्म तो नहीं है, पहले मैं इसकी चिमटी उतार लेता हूँ ताकि अर्थिंग का कोई करंट कुरंट का खतरा ना हो। मैं आपको फिर कहूँगा, आपको रिकमेंड करूँगा कि आप हमेशा ग्लव्स पहन के काम करें। ये देखते हैं बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह से मजबूत हुआ है। ये देखते हैं ये टूट नहीं रहा। अगर टूटना तो ना तो मैं ऐसे करूँ, ये टूट जाए। टूट नहीं रहा, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वेल्डिंग हमारी A1 ओके है, ओके हो गया। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी टेस्टिंग वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।